नमस्कार। आनंद यात्रा चैनल में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे कि पुरानी सी पुरानी खांसी एक दिन में कैसे दूर कर सकते हैं, उसका क्या इलाज है। रामबाण इलाज हम देखेंगे आज। कौन सा भी मेडिसिन यूज़ नहीं करना है, आधुनिक मेडिसिन। अपने पूर्वजों का या उसे कह सकते हैं कि आयुर्वेदिक का बहुत ही रामबाण औषध आप घर में ही बना सकते हैं। और कितनी भी पुरानी सी पुरानी खांसी आप एक दिन में उसका इलाज कर सकते हैं। तो ऐसा क्या रामबाण औषध है, ऐसी क्या रेमेडीज है, वो हम आज देखेंगे। पहले तो हमारा सब इलाज, हमारे देशी इलाज थे आयुर्वेदिक का। हमारे ऋषि मुनियों ने, हमारे पूर्वजों ने जो खोज की कि निसर्ग का जो औषधि है उसका यूज करके, वनस्पतियों का यूज करके उससे आयुर्वेदिक का बहुत ही नुस्खे हम देखते हैं। तो आज इस आयुर्वेदिक नुस्खा में हमें ये देखना है कि एक दिन में खांसी कैसे गायब किया जाए। तो मित्रों, इस रेमेडीज बनाने के लिए, इस औषध बनाने के लिए हमें दो चीज़ की ज़रूरत है। एक है शहद और दूसरा है मुलेठी। मुलेठी पाउडर मिलती है कहीं भी, शहद भी मिलता है, किसी कंपनी का चलेगा। एक स्पून, एक चम्मच शहद लेना, उसके बाद उसमें एक मुलेठी का पाउडर एक स्पून लेना। दोनों को मिक्स करना, अच्छे से मिक्स करना। वो एक मिक्स होने के बाद एक लिक्विड बन जाएगा। अभी इसको कैसा यूज़ करना है, अपने पास तो ये नुस्खा बन गया है। शहद प्लस मुलेठी एक एक चम्मच का मिक्स बना दिया। अभी हम उसको 3 टाइम दिन में, सुबह, दोपहर को और शाम को, बस उंगली से उसको लेके चाटना है 3 टाइम। ये 3 टाइम अगर लिया तो दूसरे दिन ही आपको इसका परिणाम दिखाई देगा। आपकी कितनी भी पुरानी खांसी हो, आप उसको अच्छे से इलाज कर सकते हैं, कम कर सकते हैं। इससे कौन सा ही साइड इफेक्ट नहीं है। उल्टा शहद हमारे शरीर के लिए अच्छा है, मुलेठी हमारे शरीर के लिए अच्छा है। ये दोनों का मिक्स अगर ले लिया तो कितनी ही पुरानी खांसी हम गायब कर सकते हैं, दूर कर सकते हैं। ये हमारी आयुर्वेदिक का ये देन है, ये हमें उपकार है उसके। तो इसका यूज करके आप अपनी खांसी दूर कर सकते हैं। धन्यवाद।